हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू आवर चैनल हैशटैग घर का खाना। हैशटैग घर के खाने में आज हम बनाएंगे कैफे कॉफी। दैट्स मीन क्रीमी कॉफी एट योर होम। इट्स अ वेरी सिंपल एंड इजी। कैफे कॉफी बनाने के लिए मैंने ब्रू गोल्ड कॉफी ली है, शक्कर ली है। मैं सबसे पहले एक कटोरी में या एक बाउल में कॉफी डाल लूंगी। मुझे 1 कप कॉफी बनानी है तो मैं उसके अकॉर्डिंग मैंने कॉफी ली है और अपने चॉइस के अकॉर्डिंग आप इसमें शक्कर मिलाएंगे। शक्कर मिलाने के बाद अपने चॉइस के अकॉर्डिंग एक बूंद या एक ड्रॉप पानी आप डालेंगे और उसको बीट करेंगे। पानी को धीरे धीरे हमें मिलाना है जिससे कि हमें एक स्मूथ क्रीम मिल सके। सो हम ग्रेजुअली ड्रॉप वाटर इसमें हम ऐड करते रहेंगे और इसको फेंटते रहेंगे और अपनी क्रीम को हम तैयार करेंगे। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी क्रीम तैयार हो चुकी है। हमने इसे फेंट करके ब्राउनिश वाइट में कन्वर्ट कर दिया है। देखिए शुगर हमारी और कॉफ़ी हमारी अच्छे से फिट चुकी है और एक बहुत ही थिक बैटर हमको मिल चुका है, एक बहुत ही थिक क्रीम मिल चुकी है जिसे अब हम कप में डालेंगे। हमने अपनी क्रीम को स्पून की हेल्प से कप में डाल दिया है। और अब हम इसमें ऊपर से गरम किया हुआ दूध ऐड करेंगे। हम सारा दूध एक साथ ऐड नहीं करेंगे, थोड़ा सा दूध ऐड करेंगे और उसके बाद कॉफी को उसमें हम मिक्स करेंगे जिससे कि हमारी शुगर अच्छे से डिसॉल्व हो जाए। कॉफी हमारी पिघल चुकी है, दूध में मिक्स हो चुकी है। अब हम बचे हुए अमाउंट को भी कॉफी में ऐड कर देंगे। हम ऊपर से धार बनाते हुए गिराएंगे जिससे कि हमें एक अच्छी सी स्पॉन्जी कॉफी मिले। ये देखिए फ्रेंड्स, हमारी कैफे कॉफी रेडी है। हम इसमें ऊपर से चॉकलेट पाउडर या कॉफी पाउडर डाल के सर्व कर सकते हैं। सो एंजॉय करिए गर्मा गर्म कॉफी और अपने सुझाव हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताइए। थैंक्स फॉर वॉचिंग। Please like and subscribe our channel. Thank you. Bye bye.